सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले Vivo Y31 5G का फ़ोन अगर आप यूज़ करते हैं, आपके फ़ोन में कॉल साउंड प्रॉब्लम, उस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करेंगे। या कम आ रहा है, ज़्यादा है, परफेक्ट आवाज़ नहीं आ रहा है, तो सब कुछ इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं प्रॉब्लम सोल्व करके। तो सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। सर्च का आइकन ऊपर मिलता है, तो सर्च के आइकन पे क्लिक करना। फर्स्ट पे सर्च के आइकन पे आपको MONO लिख के मोनो लिख के सर्च कर लेना। फिर मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलता है फर्स्ट पे ही, इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना। मोनो ऑडियो का ऑप्शन आम में बंद होगा, तो इसको ऑन कर देना। इसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का देखने को मिलता है, नीचे देखिए यहाँ पे, जहाँ पे आपको परफेक्ट वॉल्यूम देखने को मिले वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना। राइट में या बीच में या लेफ्ट में कहीं भी आपको परफेक्ट मिलता है वहाँ पे ले जाकर आपको छोड़ देना। वहाँ से आप चेक कर सकते हो वॉल्यूम बराबर आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ से इसी प्रकार से अपने फ़ोन में सेटअप कर पाएंगे। तो यहाँ पे सब कुछ बैक करके फ़ोन की सेटिंग में रहना, ऊपर स्क्रॉल करना, साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद ये ऑडियो का ऑप्शन मिलता है, ये आपके फ़ोन में अगर बंद रहता है यहाँ पे 100% वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर ये ऑप्शन को हम जैसे ऑन कर दिए, यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो 150% बढ़ रहा है। यहाँ से अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।